कुछ करप्ट लोगों की वजह से इंडिया में ये ब्रिज कोलैप्स कर गया, जिसकी वजह से 9 लोग मारे जा चुके हैं। दरअसल ये इंसिडेंट 9 जुलाई के सुबह की है, जिसमें हुआ क्या है कि गुजरात के वडोदरा डिस्ट्रिक्ट के महिसागर रिवर के ऊपर बना गंभीरा ब्रिज का एक पोर्शन कोलैप्स कर गया, जिसकी वजह से 6 व्हीकल्स नीचे नदी में गिर गई, जिसके चलते 9 लोग मारे गए और कई सारे लोग बुरी तरह से घायल हो गए। बट ये ब्रिज कोलैप्स हुआ क्यों? अभी ये ब्रिज आज से 40 साल पहले 1985 में बना था और इसका लाइफ स्पैन 50 साल था। तो पहले तो ये अपने एक्सपायरी से पहले ही कोलैप्स कर गया।